जनरली आई हैड नेवर इंटरेक्टेड विद यूट्यूबर्स और कॉन्टेंट क्रिएटर्स अपार्ट फ्रॉम इंटरेक्टिंग ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स. एंड आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ अ पर्सन हु विल बी आई एम आउट गोइंग, बट इफ आई एम कमिंग फ्रॉम वर्क आई विल इंस्टेड फोकस ऑन वर्क. आई विल जस्ट नॉट टॉक अबाउट एनी थिंग पर्सनल अनलेस आई फील अ कनेक्ट विद एनी पर्सन. तो कमिंग हियर आई रियलाइज दैट देर इज अ क्वेश्चन दैट आई हैव बीन asked a lot, and that is, why did you start a YouTube channel? आपका उसमें vision क्या है, आप आगे क्या करना चाहते हो उसको लेकर. बहुत सारे लोगों ने आके questions पूछे, आप में से भी बहुत लोगों ने पूछे हैं, subscribers में से भी, कि अब इतना time YouTube क्यों start किया, आगे क्या करना चाहते हो. In fact, when I started my YouTube journey, I was told that it won't work. I was told that you're a lawyer, you go to the courts, you have a lot of work to do, and you should focus on your work instead. So these people decided what my work is. And even today, a lot of other people want to decide what my work is. They definitely, people like to put you into some sorts of definitions. So you all know, I am an advocate by profession. And those who are my clients, those who know how I work, know that I put my heart and soul into every matter I do, into everything that I do is which is related to my profession of being an advocate. And I think only because I'm an advocate first, only because I completed my law degree first, I have this YouTube channel. And of course, because of you people, because you people started watching the videos, you people started giving so much love, and we have so much interaction going on every day at the channel. We have new comments every day, we have new likes every day, we have new people watching, subscriber count increasing every day, and totally organically. हमें किसी भी अभी तक inorganic method की किसी advertisement की help लेने की ज़रूरत कभी पड़ी नहीं है. I'm not saying वो गलत होता है जो लोग करते हैं, but हमें ज़रूरत नहीं पड़ी है. तो answer कि मैंने channel शुरू क्यों किया. See, I was really happy with what I was doing. Not that I needed some contentment in life, I needed some satisfaction in life. Aisa kuch nahi tha, aisa kuch mere saath hota bhi nahi hai. I'm generally a happy person with work. Otherwise also, mujhe lagta hai jo hai, jo mila hai, wo bahut acha hai. Aage bhi kuch bahut aur zyada acha milega. Mujhe hamesha dimag mein chalta hai, aap logo ko lagta hoga ki kya ye kya ulti seedhi baatein dimag mein chalti rehti hai. But I am a positive person like that. But I wanted to work more. I wanted to tell more stories. I wanted to hear more versions. I wanted to listen more, interact more, communicate more. And moreover, I wanted to tell everybody that law is not a cold profession. It's not a closed profession. You can come in, you can enjoy here, you can grow, you can evolve. And if at all possible, you can even build an empire for yourself on your own, totally. तो बहुत सारे लोग मुझे बड़े डरे हुए दिखते थे, बच्चे बहुत डरे हुए दिखते थे, हम लोग भी होते थे एक टाइम पे कि पता नहीं यार अगर मैं लिटिगेशन में एंटर करूँगी तो कैसा रहेगा, कुछ अच्छा हो भी पाएगा या नहीं. तो उन सारी जो इनसिक्योरिटीज़ को तोड़ने के लिए ना, आई डिसाइडेड दैट आई एम गोना व्लॉग माई लाइफ. सो आई स्टार्टेड माई जर्नी. People started laughing. Okay, now you're a lawyer, you will become a YouTuber. क्या करोगे, जज के मुंह पे कैमरा लेके जाओगे? Of course, I know my limitations. I know I cannot take the camera into the courtroom. I know that I cannot reveal my client's case to you all. And I've never done it. You see any of my videos, अगर आपको ऐसा कुछ मिल जाए तो मुझे बता देना. बाकी जिनको कुछ ना कुछ वो हेट वाले कॉमेंट्स करने में बड़ा मज़ा आता है ना, कमी निकालने में, घर पर बैठ के भी कुछ ऐसे कुछ रिश्तेदार तो होते ही है ना जो हमारी कमी निकालते, प्यार भी करते होते हैं हमसे, कमी भी निकालते हैं हमारी, कहीं ना कहीं उनकी आदत होती है. ऐसे ही यूट्यूब पे भी हमारे सब्सक्राइबर रिश्तेदार होते हैं, प्यार भी करते होते हैं, देखते भी हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, फिर कमी भी निकालते हैं, आदत है. कोई बात नहीं, हम भी आपसे उतना ही प्यार करते हैं. तो आई स्टार्टेड माई जर्नी. माई लव्ड वंस हेल्प्ड मी मैनेज लॉ एट वन एंड, गोइंग टू द कोर्ट्स, अटेंडिंग केसेस, लर्निंग न्यू थिंग्स एट वन एंड, ऑर्गेनाइजिंग कॉन्फ्रेंसेज, एंड देन editing my videos, shooting my videos, bringing in new ideas for the videos at the other end. When I started, everybody supported me, everybody including my friends, my loved ones. My brother decided a name for my channel. He suggested a lot of names and we decided on this one name, Vlogish, ki hum sab hain, hum law se related hain, hum vlog karte hain aur mera naam Isha hai, so Vlogish. Aisa kuch humne karke naam decide kar liya. He edited my first ever video. I didn't know कि कैसे करते हैं ये एडिट. मुझे तो एक सिंपल से ऐप में क्रॉप करना भी वीडियो को अच्छे से आ नहीं रहा था. सो
ही डिड इट एंड यू पीपल गिव मी इनफ लव टू कंटिन्यू. आप इंस्टाग्राम पे इतने सारे मैसेजेस भेजते हो, आप यूट्यूब वीडियोस पे इतना सारा कमेंट करते हो, आई एम रियली ग्रेटफुल. मुझे ना ये सब चीज़ें आज सुबह सुबह इसलिए भी ध्यान आ रही थी क्योंकि कल मैं इतने सारे क्रिएटर्स से मिली और मैं देख रही थी कि सब क्रिएटर्स सिर्फ तभी चल सकते हैं जब आप लोग साथ हो. हम लोग बड़े बड़े क्रिएटर्स से भी मिले, जैसे हमने यू नो फ्लाइंग वीस, यू नो मिस्टर गौरव तनेजा, ही इज़ डूइंग लॉ, यू नो मिस्टर रणवीर अलाहाबादिया, हम लोग ने इन सबको, मतलब आई एम नॉट अलॉट इन टू वॉचिंग वीडियोज, वॉचिंग कंटेंट, मैं ऐसे सीरीज़ और ये सब बहुत ज़्यादा नहीं देखती हूँ, बट आई नो दीज पीपल, कहीं ना कहीं आपको दिख जाता है. तो बहुत अच्छे लोग कल आए, बहुत अच्छे लोगों से मिलने के लिए मिला, और मुझे रियलाइज़ हुआ कि सब लोग, छोटे बड़े, कोई भी आप उन्हें टैग दे लो, किसी भी तरह के कंटेंट क्रिएटर्स, किसी भी ऑडियंस को केटर करने वाले कंटेंट क्रिएटर्स सिर्फ तभी चल सकते हैं जब आप सब लोग साथ हो. एंड मुझे ये भी बताना था कि मैंने क्यों यूट्यूब जर्नी स्टार्ट की, तो मैंने आपको इस क्वेश्चन का आंसर फाइनली दे दिया है. एंड नाउ दैट आई हैव स्टार्टेड इट, नाउ दैट आई एम इनटू इट, नाउ दैट आई मेट सो मेनी क्रिएटर्स, आई कैन श्योरली से दैट आई एम नेवर गोना स्टॉप क्रिएटिंग. और इस बैंगलोर की जर्नी में मैंने कल के इवेंट में काफ़ी सारे ऐसे लोगों से, ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स से बात की जो उन लोगों को बहुत हेल्प करेंगे जो जुडिशरी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या जो अभी करना चाहते हैं जुडिशरी के लिए प्रिपेयर. तो वो सारी वीडियोस भी आएंगी, स्टे ट्यून्ड फॉर ऑल ऑफ दैट. आई लव यू ऑल विद दिस ब्यूटीफुल व्यू. ब्यूटीफुल क्या, ये एयरपोर्ट का व्यू है. मुझे ये हाई राइज बिल्डिंग्स बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं, पता नहीं क्यों. तो जो भी है, ये वाला ब्यूटीफुल व्यू के साथ आपको ब्यूटीफुल लग रहा होगा. एंड आई विल मीट यू अगेन वेरी सून विद अ न्यू वीडियो ऑन अ न्यू कॉन्सेप्ट. बाय फॉर नाउ.